सभी योग साधकों को मेरा नमस्कार। मैं आपका स्वागत करती हूँ मेरे YouTube चैनल योगा वेलनेस पर। आज हम बात करेंगे हस्त मुद्राओं के बारे में। प्रैक्टिस करेंगे कुछ हस्त मुद्राओं की जो कि लंग्स से रिलेटेड डिसीज है, रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड डिसीजेज है, लाइक ब्रोंकाइटिस है, अस्थमा है, कोल्ड और कफ है, उनको ट्रीट करने में, रिमूव करने में हेल्प करेंगी। इसके साथ ही ये हमारे लंग्स को मजबूत बनाती हैं, हमारी ऑक्सीजन इनटेक कैपेसिटी को, ब्रीदिंग कैपेसिटी को बढ़ाएंगी ये हस्त मुद्राएं, और हमारी इम्यूनिटी को, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, इन्फेक्शन से लड़ने की हमारी बॉडी की कैपेसिटी है, उसको इंक्रीज करेंगी। तो आज की वीडियो में हम योग की हस्त मुद्राओं की प्रैक्टिस करने वाले हैं। अब हस्त मुद्राएं क्या होती है और ये कैसे काम करती है? हस्त मुद्राएं सिंपल हैंड जेस्चर्स हैं जो हम अपने हाथ के थ्रू मुद्रा अडॉप्ट करते हैं। अब हमें पता है कि हमारी जो पांचों फिंगर है वो हमारे पंच तत्व को रिप्रेजेंट करती है। 5 एलिमेंट्स जिनसे हमारी बॉडी बनी हुई है उनको रिप्रेजेंट करती है। जो थंब है वो अग्नि तत्व को रिप्रेजेंट करता है। जो फर्स्ट फिंगर है, इंडेक्स फिंगर है, वो वायु तत्व को रिप्रेजेंट करती है। ये जो मिडिल फिंगर है ये आकाश तत्व को रिप्रेजेंट करती है। रिंग फिंगर पृथ्वी तत्व को रिप्रेजेंट करती है और जो स्मॉल फिंगर है वो जल तत्व को रिप्रेजेंट करती है। और इन पंच तत्व से मिलके ही हमारा शरीर बना है। इनके बैलेंस से हम अपनी बॉडी को हील करते हैं। इसके साथ ही जो मुद्राएं हैं, हमारी बॉडी में कोशास होते हैं। अन्नमय कोश जो कि फिजिकल बॉडी है, मनोमय कोश जो कि मेंटल बॉडी है, और प्राणमय कोश जो कि हमारी एनर्जी बॉडी है। इनके बीच में लिंक स्थापित करती हैं, इनके बीच में बैलेंस बनाती है। और जब इन कोशों के बीच में बैलेंस बनता है तो जो प्राण का फ्लो है वो, उसके प्रति हमारी अवेयरनेस बढ़ती है। और जो प्राण का फ्लो है वो लोअर चक्रास से, डाउन चक्रास से हाई चक्रास की तरफ बढ़ता है और इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस की हायर कॉन्शियसनेस के साथ बैलेंस बनता है। तो इस तरीके से हस्त मुद्राएं काम करती हैं और ये बहुत ही इफेक्टिव है। जो लोग योग, आसन, प्राणायाम का अभ्यास करते हैं वो इनके साथ इन मुद्राओं की प्रैक्टिस करें। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बेड रिडन है या जो किसी कारण से आसन और प्राणायाम का अभ्यास नहीं कर सकते हैं, तो वो एटलीस्ट इन हस्त मुद्राओं का अभ्यास जरूर करें। ये बहुत इफेक्टिव मुद्राएं हैं। तो चलिए देखते हैं इनको कैसे किया जाता है। सबसे फर्स्ट प्रैक्टिस करेंगे हम आदि मुद्रा की। आदि मुद्रा, ये इन्फेंट्स, जो न्यूबॉर्न बेबी होता है वो सबसे पहले आदि मुद्रा को ही अडॉप्ट करते हैं, इसलिए इसको फायर जेस्चर ऑफ न्यूबॉर्न भी कहा जाता है। कैसे करेंगे इस मुद्रा को? जो हमारा थंब है उसको लिटिल फिंगर के जो जॉइंट है वहां लगाएंगे और उसके बाद सारी फिंगर्स को फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड करने के बाद किसी भी आप मेडिटेटिव पोस्चर में बैठ जाएंगे, लाइक पद्मासन है, सुखासन है, वज्रासन है, अर्ध पद्मासन है। आप जिसमें आपको अच्छा लगे आप उसमें बैठ सकते हैं। और अपनी जो पाम है उसे ऊपर की तरफ रखेंगे। और हस्त मुद्राएं करते टाइम आपको एक चीज का और ध्यान रखना है कि आपको जो फिंगर्स हैं उनको ज्यादा प्रेस नहीं करना है, आपको जेंटली क्लोज करना है। और इसके बाद आप आईज क्लोज करके ब्रीदिंग करें। इनहेल और एक्सेल की प्रैक्टिस करें। इस मुद्रा को आप 3 से 5 मिनट्स के लिए कर सकते हैं। और वैसे तो मुद्राएं आप मेडिटेटिव पोस्चर में करेंगे तो ज्यादा बेनिफिट होगा, बट अगर आपके, और मॉर्निंग में करेंगे, बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप अपने ऑफिस में बैठे हुए या आप चेयर पे बैठ के, जब भी आपको टाइम लगता है आप इन मुद्राओं की प्रैक्टिस करें। बेनिफिट्स क्या हैं आदि मुद्रा के? आदि मुद्रा जो है ये हमारे लंग्स से रिलेटेड जितने भी डिसऑर्डर्स हैं उनको दूर करती है और हमारी इम्यूनिटी को इंक्रीज करती है। हमारे थोरेसिक कैविटी से रिलेटेड जो भी डिसऑर्डर्स है, ब्रोंकाइटिस है, आपको कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम है, पल्मोनरी डिसऑर्डर्स हैं,
अस्थमा के से रिलेटेड कोई इश्यूज है या अस्थमा है, इन सबको आदि मुद्रा दूर करती है। सेकंड मुद्रा का नाम है हमारा पंचशक्ति मुद्रा। पंचशक्ति मुद्रा को कैसे करना है, जैसे हम अपने पाम्स को नमस्ते में ज्वाइन करते हैं, बट इसमें क्या करना है, आप अपनी सारी फिंगर टिप्स को मिला लीजिए और थंब को भी मिला लीजिए। नमस्ते में क्या करते हैं, हम पूरा टच करते हैं, बट इसमें आपको टच नहीं, सिर्फ आपकी फिंगर्स की टिप्स मिली होंगी और थम्स की टिप्स मिली होंगी। तो इस तरीके से पंचशक्ति मुद्रा किया जाता है और इसको आप इस तरीके से रखिए और 2 to 5 मिनट्स के लिए प्रैक्टिस करिए। मुद्राएं प्रैक्टिस करते हुए आप ब्रीदिंग करते रहिए, आप आईज क्लोज करके करें या कैसे करें, जैसे कि मैंने पहली मुद्रा में भी बताया है, ये सारी मुद्राओं के लिए है। अगर आपको टाइम नहीं मिलता है तो फिर आप किसी भी टाइम इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपको कुछ ना कुछ लाभ अवश्य मिलेगा। ये हो गई पंचशक्ति मुद्रा। अब मैं इसके बेनिफिट बता देती हूँ आपको। ये लंग डिसीजेज में हेल्पफुल है और इसके साथ ही कोल्ड को और कफ को रिमूव करती है। अगर सर्दी ज्यादा लगती है तब भी आप पंचशक्ति मुद्रा की प्रैक्टिस करें, ये बॉडी में हीट एलिमेंट को इंक्रीज करती है और ये अस्थमा में भी हेल्पफुल है और जोड़ों के दर्द में भी ये आपको राहत देती है। इस मुद्रा को 2 से 5 मिनट के लिए आप 3 बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट मुद्रा की तरफ, जिसका नाम है लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा करने के लिए आप अपनी फिंगर्स को आपस में इंटरलॉक कीजिए और फिर आपके दोनों थंब है, इस थंब को आप बीच में इस तरीके से रखिए। राइट हैंड का थंब मैंने रखा है और जो लेफ्ट हैंड का थंब मैंने सीधे रखा है और जो राइट हैंड का थंब है और फिंगर है उसके आप टिप्स को इस तरीके से मिला लीजिए। ये जो थंब है वो बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा और उसके बाद आप इसको अपनी नाभि पे प्लेस कर लीजिए। इसको आप 15 मिनट के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं एक साथ। इसके लाभ क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। ये बॉडी में फीवर को रिड्यूस करता है, पुराने से पुराना जो कोल्ड है और कफ है उसको रिमूव करता है, लंग्स की डिसीजेज में हेल्पफुल है, इवन जो ये हमारी बॉडी में फायर एलिमेंट को बढ़ाता है तो मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और वेट लॉस में भी हेल्पफुल है ये मुद्रा। इसके साथ ही जो नेवल डिस्प्लेसमेंट होता है या जो धड़न डिग जाती है उसको भी ठीक करने में ये मुद्रा काम आती है। इस मुद्रा को गर्मी में आप कम करें और अगर आपको पित्त की समस्या है तो भी आप इस मुद्रा को अवॉइड करें, या हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो आप इस मुद्रा को अवॉइड करें। और नेक्स्ट मुद्रा है हमारी प्राण मुद्रा। जैसे कि नाम से ही पता चलता है ये प्राण एनर्जी के फ्लो को इनहेंस करती है। इस मुद्रा को कैसे करेंगे, जो हमारा थंब है और जो लास्ट की 2 फिंगर है दैट इज रिंग फिंगर और स्मॉल फिंगर। रिंग फिंगर और स्मॉल फिंगर की टिप्स को आप आपस में मिला लेंगे और बाकी की दोनों फिंगर को स्ट्रेट रखेंगे इस तरीके से और पाम्स ऊपर की तरफ फेस करेंगे। आप किसी भी मेडिटेटिव पोस्चर में आप बैठ जाएंगे। इस मुद्रा को आप 15 मिनट प्रैक्टिस कर सकते हैं और सुबह शाम 2 बार 15-15 मिनट के लिए प्रैक्टिस करें। इस मुद्रा के बेनिफिट्स क्या है, इस मुद्रा को करने से आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस का इंक्रीज होता है। आपका अगर कॉन्फिडेंस लो हो गया है वो बढ़ता है। जो हमारे लंग्स अगर वीक हैं उनको ये स्ट्रॉन्ग बनाती है, ऑक्सीजन की कैपेसिटी को बढ़ाती है, ब्रीदिंग कैपेसिटी को ये मुद्रा बढ़ाती है, प्राण के फ्लो को बढ़ाती है और इसके साथ ही लो बीपी में ये काफी हेल्पफुल है। ये हमारी बॉडी में फायर एलिमेंट को कम करती है और जो पृथ्वी और जल एलिमेंट है उसको इंक्रीज करती है। ये हमारी बॉडी में विटामिन ए, बी, सी, डी, ई एंड के एब्जॉर्प्शन को इनहेंस करती है, इम्यूनिटी को बढ़ाती है हमारी। तो इस मुद्रा को आप जरूर प्रैक्टिस करें। 4 मुद्रा इस वीडियो में मैंने डिस्कस करी हैं। कौन कौन सी मुद्रा है वो, आदि मुद्रा, पंचशक्ति मुद्रा, लिंग मुद्रा एंड प्राण मुद्रा। ये चारों मुद्राएं, इनके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, स्पेशली लंग्स के लिए। लंग्स से रिलेटेड, रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जो भी डिसऑर्डर्स है, आपका कोल्ड कफ है, उन सबको ये
इम्प्रूव करती है, लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाती है। तो आप अगर कुछ भी नहीं करते तो इन मुद्राओं की प्रैक्टिस अवश्य करें। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल योगा वेलनेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। और स्वस्थ रहिए, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए।